जब भी मौसम बदलता है तो सबसे पहले हमें सर्दी खांसी की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो इस बार जब भी आप लोगों को सर्दी खांसी हो ना, तो ये आप हल्दी वाला दूध ज़रूर ट्राई करें। तो सबसे पहले 1 गिलास दूध में हम कच्ची हल्दी के 4-5 टुकड़े डालेंगे और फिर उसमें क्रश किया हुआ अदरक, कुटी हुई काली मिर्च डाल के 3 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे। फिर बाद में हम उसमें 1 चम्मच गुड़ डाल के 1 मिनट के लिए और पकाएंगे और हमारा हल्दी वाला दूध रेडी हो जाएगा। इसे रात में सोने से पहले गरम गरम पिएं और इसकी गर्माहट का आनंद लें। अगर आपको ये होम रेमेडी अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट करें।